एक सुनसान गली में एक बिल्ली, दुर्बल और कमजोर, भूख के क्रूर डंक का प्रतीक है। बिल्ली का धंसा हुआ पेट और थकी हुई निगाह उसके अस्तित्व की कठोर वास्तविकताओं को दर्शाती है। जर्जर इमारतों के बीच वह भोजन की अपनी हताश खोज जारी रखती है। एक अकेला कुत्ता सड़क पर धीरे धीरे चल रहा है, उसकी पूंछ हवा में धीरे से हिल रही है। बिल्ली को देखते ही उसके कान खड़े हो जाते हैं, उसकी पसलियां उसकी उलझी हुई फर से दिख रही हैं। भूखे बिल्ली को देखते ही कुत्ते की आंखों में करुणा उमड़ती है। उनके बीच एक मौन समझदारी का आदान प्रदान होता है। एक कुत्ता दयालुता के कार्य में अपने बैग से एक बिस्कुट निकालता है। कुत्ता बिस्किट को धीरे से एक आश्चर्यचकित बिल्ली के सामने रखता है। बिल्ली की आंखों में कृतज्ञता झलकती है, क्योंकि वह प्रसाद खाना शुरू कर देती है।